गुद मॉर्निंग मैं डियर स्टुरेंट्स आज हम आपकी बुक से लेसन नमबर थर्टीन पढ़ेंगे जिसका नमा ड्रॉप ओफ रेन इसमें ड्रॉप के बारे में बताया गया है कि ड्रॉप कैसे वो रेन बनकर जुमी पर गिरता है और कहां कहां गिरता है और एक इमेजनरी स्टॉरी इसमें एक ड्रॉप के बारे में बताया गया है तो लेट अस्टाट देर वोज ए लिटल ड्रॉप ओफ रेन एक छोटा सा रेन का ड्रॉप था आचाश में दूसरी जो ड्रॉप था उनके साथ तेर रही ठी आचाश में दूसरी जो ड्रॉप था उसने कहा कि मैं बहुत थग गया हूँ दर लटक कर and I am going down to earth और मैं earth पर जाना चाहता हूँ the little drop of rain fell down to the earth जो छोटा little drop था rain का छोटी सी जो बोन थी वो फृधवी पर गिर गई and the little drop of rain fell into a pond और वो जो वो little drop of rain कहा गिरा pond में गिर गया and it landed splash splash होता है ऐसे पानी को जैसे चपचप करके हाथ मारना उस पे it landed splash और वो splash करते वे land हुआ the fish in the pond asked जो pond में एक fish थी उसने उसे पुछा oh how are you little drop of rain की छोटी सी बारिश की बोन तुम कैसी हो I am all right said the little drop of rain little drop of rain ने कहा कि मैं ठीक हूँ I wish my friend up there also join me उसने कहा कि जो मेरी friends उपर हैं वो भी शायद मुझे join करें करें सून जल्दी ही ठीक है सून the wind blew with lightning in thunder and it rained heavily और जल्दी ही कैसी क्या हो गया wind आई wind जो है तेज हवा आई lightning के साथ यानि चमकते हुई बिजली के साथ और thunder उते बादलों का गरजना और बादलों की गरजन के साथ तेज हवा आई और it rained heavily बहुत ज्यादा तेज बारिश हो गई and hundreds of little drops of rain joined him in the pond और hundred यानि सैकडो छोटी छोटी बूंदों ने उसको pond में join कर लिया जो छोटी बूंद पहले आकर pond में गिरी हुई थी and it was not long that all the drops started to run down the hill जो की एक छोटी सी hill थी, hill means पहाड़ी जो थोड़ी दूर was not long, जो ज्यादा लंबी नहीं थी all the drops started to run down the hill सभी जो बारिश की बूंदे थी वो कहाँ दोडने लगी, hill पर hill की तरफ दोडने लगी, bye bye fish said the literal drop of rain छोटी बूंद ने किसको, fish को कहा, bye bye so they followed our trees, rocks into the river और वो कहाँ पर गई, flowed flowed means बहन, वो कहाँ पर बहने लगे, trees के उपर से, rocks के उपर से और नदी में बहने लगे, oh see there is a big fish अरे देखू कितनी बड़ी मचली है, oh it's so nice, यह बहुत अच्छी है said the little drop of rain, little drop of rain ने ऐसा बोला in the river they went through fish, ducks, boats and ships, they enjoyed their journey in the river नदी में, they went through fish, वो fish थी, duck थी और boats थी and ships थी and they enjoyed their journey, वो उनकी जर्नी को enjoy कर रहे थी they fall out into the sea, और वो कहां, sea की तरफ बह रहे थी ौच, it's so salty, said the little drop of rain उसनी कहा कि यह तो, अरे, यह तो बहुत salty है, यानि बहुत नमकीन है क्योंकि sea का water कैसा होता है, नमकीन होता है I bet the fish wouldn't like the salty water, said the little drop of rain little drop of rain नहीं कहा कि I bet the fish wouldn't like the salty water मैं शर्त लगाता हूँ, fish को यह, जो salty water है, वो पसंद नहीं होगा No, some animals like it, look, there are sharks and whales, said an old rain of drop और एक बड़ी बूंद, जो बड़ी बूंद थी, उसनी क्या कहा, नहीं, जो कुछ ऐसे animals होती है, जिनको, यह sea का water अच्छा लगता है जैसे shark है, whale है, जो यह बड़ी-बड़ी animals है, वो कहां रहती है sea में ही रहती है, और sea का water बहुत salty होता है, लेकिन फिर भी वहां रहती है तो it means उनको वो अच्छा लगता है said an old rain drop who had swam in the sea before, जो पहले किस में तैरा था, वो बड़ी-पानी की बूंद, जो पहले पहले सही किस में तैर रहे थी, समुदर में तैर रहे थी, उसने उसको कहा कि नहीं, जो animals है कुछ ऐसे animal है, जिनको sea का water अच्छा लगता है the whale swam up and breathed out with a great vash the whale swam up, whale जो है वहाँ तैरती थी and breathed saans out with a great vash vash होता है, saans, मदलब लंबी saans, vash उसकी थोड़ी सी आवाज करना saans की और saans ली, the little drop of water went flying up in the air and then back in the sea जो little drop of water था, वो went flying up in the air थोड़ा सो हवा में flying उड़ा और फिर वापस से sea में आ गया and it was fun but how can I fly back in air वो कहता है, इसमें, it was fun, इसमें बहुत मज़ा आया sorry, लेकिन मैं वापस से हवा में कैसे तैर सकता हूं said the little drop of rain, little drop of rain ने कहा oh, just wait for the sun to shine आरे, अब थोड़ा सा sun की shine होने का यानि सूरज की चमकने का थोड़ा wait करो then we would float up again to the sky फिर हम दोबारा से कहां पे तैरेंगे float means, float means होते तैरना फिर हम दोबारा से कहां आकाश में तैरेंगे said an old said rain drop जो बड़ी बून थी, उसने कहा soon the sun came and shined brightly जल्दी ही सूरज निकल आया और बहुत तेज चमकने लगा above the sea, समुद्दर के उपर all the drops of water became warmer जितने भी पाने की बून दे थी वो कैसे होगी, गरम होगई, warmer warm, ठीक है, warm means गरम पहले से गरम होगई and fly it back to the sky in the form of water vapour और फिर से कहां पर, आकाश में तैरने लगी किस में form of water vapour water vapour means होता है वास्प बन कर, पानी की वास्प बन कर फिर से आकाश में तैरने लगी we are back in the sky हम वापिस आकाश में हैं said the little drop of rain little drop of rain ने ऐसा कहा है we are back in the cloud hooray और हम वापिस कब आएंगे और अब हम वापिस क्या है clouds में है hooray खुशी से उसने ऐसा कहा your lesson is completed here पुशी से छुशी में है। 0